إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه وقال تعالى في موضع آخر فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى وقال النبي صلى الله عليه وسلم القرآن شافع مشفع ومحم مصدق من جعله أمامه قاده إلى الجنة ومن جعله خلف ظهري ساقه إلى النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما آمين اللهم رب زدني علما آمين تمام قسم کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو ساری دنیا کا مانے کو خالق ہے. بعدہ درود و سلام نازم و تمام نبیوں پر, خاص کر اللہ کے آخری نبی پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صل وسلم وبارک علیہ. سامعین, رمضان المبارک کے مہینے کا 18 روزہ ہے اور آج جمعہ کا مبارک دن بھی ہے. اسی مناسبت سے, کیونکہ یہ رمضان کا مہینہ ہے اور پیچھے بھی ہم نے آپ سے یہ بات عرض کی ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے کا قرآن کریم سے بڑا گہرا تعلق ہے. جس انسان نے صحابہ کے طریقے پر قرآن کو سمجھ لیا وہ انسان کامیاب ہو گیا. صحابہ کے طریقے پہ میں نے اس لیے کہا کیونکہ اگر آپ قرآن کو اپنے طور پہ سمجھیں گے تو گمراہ ہو جائیں گے. قرآن کو ایسے سمجھنا جیسے رسول اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے رسول سے قرآن کو سیکھا اور سمجھا تھا. اور یہ رمضان کا مہینہ جس کا قرآن سے گہرا تعلق ہے, اس کے روزوں کا اصل مقصد لعلکم تتقون, یہاں پر تقوی کا پیدا ہونا ہے. یہ تقوی ایک ایسی چیز جو دکھائی نہیں دیتی, موجود ہوتی ہے لیکن انسان کے اعمال کبھی کبھی دکھا دیتے ہیں کہ ہاں واقعی اس آدمی کے اندر بہت زیادہ تقوی ہے. انسان کی بات سے ظاہر ہوتا ہے کہ آدمی کے اندر تقوی موجود ہے. تو اللہ تعالیٰ نے رمضان کا جو مہینہ دیا اس کا مقصد لعلکم تتقون, تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو جائے. یہ باتیں ہوں گی انشاءاللہ. اس کے بعد 18 روزہ 19 اور 20, آپ کے پاس دو دن موجود ہیں. اعتکاف کا مسئلہ, شب قدر کا مسئلہ, دونوں مسئلے اہم اور شریعت کے اندر ثواب کے اعتبار سے بہت زیادہ. جسے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, صحیح بخاری کی آخری حدیث, اللہ کے نزدیک دو کلمے سب سے زیادہ پسندیدہ ہیں, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اسی طرح اللہ تعالیٰ کو رمضان کے مہینے کے اندر اعتکاف اور شب قدر دو بہت زیادہ پسندیدہ عبادتیں ہیں. کوشش یہ کرنا ہمیں کہ ہمارے اندر ہمارے بھائی ہمارے ساتھی اعتکاف میں بیٹھنے کی کوشش کریں کہ مجھے اعتکاف میں بیٹھنا چاہیے, گھر کے اندر میرے علاوہ ذمہ دار موجود ہیں, وقت ہے, اللہ نے مجھے دیا ہے. تو ایسے آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اعتکاف کے اندر بیٹھے, کیونکہ اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے جو بندے کو تمام چیزوں سے کاٹ کے ایک اللہ کے لیے خاص کر دیتی ہے. اسی طرح شب قدر,
बड़ी अहम चीज़ है, इंशाअल्लाह बताएंगे। अल्लाह रब العالمین ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, फ़मन इत्तबा हुदाया फ़ला यज़िन्नु वला यश्का। ये कुरान जो अल्लाह ने आसमान से रसूल अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा, नाजिल किया, इस कुरान के बारे में रब ने फरमाया, जिसने इस कुरान की पैरवी की, इत्तबा की, ना तो वो रास्ते से भटकेगा और ना ही वो बदबख्त होगा, गुमराह होगा। जिसने मेरी हिदायत की पैरवी की, फ़ला यज़िन्नु, ना तो वो रास्ते से भटक सकता है, वला यश्का, ना वो गुमराह हो सकता है, बदबख्त हो सकता है। तो कुरान अल्लाह की इतनी अजीम मुक़दस किताब, अगर आप इससे सवाल करोगे, पूछोगे, ये बताएगा कि आप कौन हैं, आपको बताएगा कुरान में आपका जिक्र कहाँ पर मौजूद है, आपकी ज़िंदगी अगर अल्लाह की नाफरमानी में गुजर रही है तो बताएगा कि आपकी ज़िंदगी गलत है, सीधी ज़िंदगी ऐसे कर सकते हो आप। इसलिए बाज़ लिखने वालों ने यहाँ तक भी लिखा कि कुरान का इंटरव्यू, बहुत से लोग एतराज़ करते हैं कि क्या मतलब कुरान से इंटरव्यू कैसे हो सकता है, हो सकता है बिल्कुल। ये कुरान अल्लाह की ऐसी किताब है जो बातें भी करती है, बोलती भी है। दुनिया की किताबें खामोश हैं, लेकिन कुरान ऐसी किताब है जो बार बार बोलती है, जवाब भी देती है। मिसाल के तौर पे आप इस कुरान से पूछें, कुरान ये बता कि तू आया कहाँ से है, तंजीमुन मिन रब्बिल आलमीन, उस रब की तरफ से आया हूँ जो सारे जहानों का पालने वाला है, मेहरबान भी है, ये बोलता भी है, जवाब भी देता है। तुम्हें लेके कौन आया, आसमान से ऐसे कैसे आ गए तुम, कोई जरिया तो होगा। पढ़े सूरह शूरा, सूरह नंबर 26 गालिबन, नज़ल बिही रूह अमीन, जिब्राइल अमीन लेके मुझे आए हैं। कहाँ पे आए, किसके पास उतारा, अना कनबेगन तकुना मिनल मुनज़रीन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन पे उतारा ताकि आप लोगों को डराए, आगाह कर दें। तुम्हारी ज़बान क्या है, बेलसानी अरबी मुबीन, अल्लाह ने मुझे अरबी ज़बान में नाजिम किया है। तो कुरान एक ऐसी किताब है, ऐसी मुक़दस किताब, जितना इससे सवाल करोगे आपको उतना जवाब भी देगी, जो जो इससे पूछोगे आपको उसका ये बताएगी उसके बारे में। इतनी अल्लाह की मुक़दस किताब है ये, इसीलिए रमज़ान के महीने के अंदर बड़े सुकून के साथ में, इत्मीनान के साथ में इसको पढ़ा भी जाता है, तरावी का अहतमाम किया जाता है। हालांकि तरावी की नमाज जो 11 महीने में, जिसे हम तहज्जुद के नाम से जानते हैं, सबसे अफजल, सबसे बेहतर, रात के आखिरी हिस्से के अंदर होती है, जब अल्लाह ताला पहले आसमान पे आता है। लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन पढ़ के ये दिखा दिया, ये बता दिया कि रमज़ान के महीने के अंदर ईशा के बाद इमाम के पीछे लोग इकट्ठे होकर जमात से पढ़े, इसको तो ये ज़्यादा पसंदीदा है। मैंने इसलिए कहा इमाम के पीछे कि अल्लाह के नबी ने खुद 3 दिन पढ़ाई थी, और आपकी चाहत थी कि मैं पढ़ाऊँ सहाबा को ये नमाज तरावी की जमात से, लेकिन डर था इस बात का। अभी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के अंदर मौजूद हैं, आप अल्लाह के नबी हैं, वही आसमान से आ रही है, अल्लाह ताला के पैगाम उतर रहे हैं, कहीं अल्लाह ताला ने सहाबा के शौक़ को देख के इस तरावी को फ़र्ज कर दिया तो मेरी उम्मत पर बड़ा मुश्किल हो जाएगा। यानी उम्मत की फ़िक्र, उसकी वजह से नमाज तरावी को छोड़ दिया आपने 3 दिन पढ़ने के बाद। और हज़रत उमर ने बाद में तमाम लोगों को, तमाम मुसलमानों को एक इमाम के पीछे इकट्ठा कर दिया, जो आज तक ये चीज़ जारी है। तो ये कुरान अल्लाह की मुक़दस किताब, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इसके बारे में, अल-कुरान शाफ़िउन मुशफ़ाउन, कुरान ऐसी किताब है जो सिफारिश करेगी आपके बारे में और उस कुरान की बात मानी जाएगी। वह माहिमुन, अपने पढ़ने वालों के हक़ में बहस करेगी अल्लाह ताला से, इसकी तस्दीक की जाएगी। जिसने कुरान को अपने सामने रखा उसे जन्नत में लेके जाएगा, जिसने कुरान को पीठ के पीछे रख दिया उसे जहन्नम के अंदर फेंक देगा। असही हदीस नंबर 2899। तो मालूम यह हुआ कुरान अल्लाह की ऐसी मुक़दस पाक किताब है जिस पर जितना अमल करोगे उतना काम देगी, उतना फ़ायदा देगी ये किताब। इसीलिए अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, लोगो मैं तुम्हें 2 चीज़ें दे के जा रहा हूँ, उसमें के एक अल्लाह की रस्सी कुरान मजीद है, जिसने इसको थामे रखा वो कामयाब हो गया। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन इत्तबाउ काना अगर खुदा, जिसने इसकी पैरवी की, इसकी इत्तबा की, वो हिदायत पर आ गया, और जिसने इसको छोड़ दिया वो रास्ते से भटक गया, गुमराह हो गया। इस कुरान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। कुरान को सुनना, कुरान को सुनाना, इसका अहतमाम करना तरावी के अंदर, और जब भी मौका मिले इसकी तिलावत करना, ये हर मुसलमान पर ज़रूरी है। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अल्लाह यरफा बिहज़ा किताब अक़वाम व यज़ऊ बिआख़रीन। मुसलमानों याद रखो, अल्लाह ताला इस किताब के ज़रिए से बहुत सी कौमों को आसमान की बुलंदी पर पहुँचा देता है और बहुत से इंसानों को रुसवा कर देता है, ज़लील कर देता है। क्या मतलब? जिसने इस कुरान पे अमल कर लिया, अपनी ज़िंदगी में ले आया इस कुरान को, अल्लाह ने उसको कामयाब बना दिया। और जिसने कुरान के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारी, अल्लाह ने उसको दुनिया के अंदर रुसवा कर दिया, ज़लील कर दिया। आज मुसलमानों की रुसवाई इस बात का ऐलान कर रही है कि अब मुसलमान कुरान मुकद्दस को पढ़ा नहीं करते, मुसलमान कुरान को सुना नहीं करते, मुसलमान जो है कुरान का अहतमाम नहीं करते। अगर करते तो आज नौबत ये नहीं होती कि मुसलमान समाज के अंदर बेइज्जत होता, रुसवा होता। ये ऐसी किताब है, नबी के सहाबा ने पढ़ा, उन्हें कौन जानता था? ना ये तमाम की तमाम चीज़ें जो आज हमारे ज़माने के अंदर मौजूद हैं, जो टेक्निकल चीज़ें हैं, जो तकनीकी चीज़ें हैं, ये सोशल मीडिया है, मीडिया है, जितनी भी चीज़ें हैं, सेटेलाइट है, कुछ भी मौजूद नहीं था उस ज़माने के अंदर। यहाँ तक कि अपनी बात को दूसरों तक पहुँचाने के लिए कई कई दिन लग जाते थे। आज ज़रा सी देर में आप अपनी बात को दुनिया के इस कोने से दुनिया के उस कोने के अंदर भेज सकते हैं, पहुंचा सकते हैं। सहाबा के पास कोई ऐसा जरिया नहीं था, लेकिन क्या हुआ, आज भी दुनिया उनको जानती है, दुनिया उनके नाम लेती है। और जब भी उन सहाबा का नाम आता है तो लोग मुसलमान ये कहते हैं, रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ुआन। आखिर ऐसी कौन सी वजह थी कि जिसकी बुनियाद पर सहाबा इकराम का नाम बाकी है, उनका नाम जिंदा है। जब भी उनका नाम आता है तो मुसलमान ये कहने पे मजबूर होते हैं, रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ुआन। मेरे भाइयों, ये मुकद्दस किताब थी जिसके मुताबिक सहाबा ने ज़िंदगी गुजारी, जिसके मुताबिक सहाबा ने अमल किया, इसको अपनी ज़िंदगी में लाए। इसीलिए अल्लामा इक़बाल ने कहा था, वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, और हम ख्वार हुए तारीख़ क़ुरान होकर। यानी सिर्फ उनका नाम मुसलमान था, सारी दुनिया पे उनकी हुकूमत थी। और इसकी ज़िंदगी, इसकी मिसाल देखनी है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़िंदगी देखने की। अब हम ख्वार हुए, ख्वार रुसवा, बेइज्जत, ज़लील हुए समाज के अंदर कुरान को छोड़ कर। अगर रमज़ान के महीने में सर्वे हो ना, रमज़ान के महीने की बात कर रहा हूँ मैं, और मुसलमानों से ये पूछा जाए कि 18वां रोज़ा है आज रमज़ान के महीने का, अब तक कुरान के कितने पारे आपने पढ़े? मुझे पूरी उम्मीद है, यकीन के साथ मैं कहता हूँ, मुसलमानों के सर शर्मिंदगी से झुक जाएंगे। बल्कि कल तो मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ, रात में एक जगह से आ रहा था तकरीबन 11:30 बजे के आसपास, तो एक आदमी अपनी ही अपना ही भाई मोबाइल, वो दुकान खोले हुए था, सामान बेच रहा था और रेडियो के ज़रिए से गाने सुन रहा था रात के वक्त में। इतनी शर्म मुसलमानों को नहीं गई कि रमज़ान का महीना है, कौन सा महीना है ये? तो ज़िन्नत तो उठानी पड़ेगी, रुसवा तो होना पड़ेगा। रमज़ान के महीने का जितना अहतमाम होना चाहिए मुसलमान नहीं कर पा रहे। रमज़ान का चांद दिखाई दिया, मुसलमानों की भीड़ उभरी मस्जिदों के अंदर, तरावी के अंदर नमाजी दिखाई दिए, जैसे जैसे पहले 10 दिन ख़त्म होने के हुए मुसलमान छटने शुरू हो गए। बस यही मुसलमान की पहचान है, थक गए ज़्यादा, बहुत कुरान सुन लिया। भाई जाहिर सी बात है, 11 महीनों के मुकाबले में जहाँ नमाजें नहीं पढ़ते 11 महीने के अंदर, और जहाँ 10 दिन भी तरावी पढ़ूंगी तो 10 वारे सुनूंगी, हाफिज़ साहब के, बहुत बड़ी बात है ये तो मुसलमानों के लिए आज के ज़माने के अंदर। और अब पोजिशन क्या है, एक सब सवा सब, बस ये मुसलमानों की पहचान रह गई है। तरावी के अंदर ईशा की नमाज पढ़िए, आप मार्केटों में जाके देखिए, आपको घूमते हुए दिखाई देंगे। हालांकि मुसलमानों को आगे आके ऐसा कानून बनवाना चाहिए हकीकत में कि रमज़ान के महीने के अंदर ईशा की नमाज के बाद जो भी मुसलमान बाज़ार में घूमता हुआ दिखाई दे उसको फ़ौरन अरेस्ट किया जाए, या मस्जिद के अंदर भेजा जाए मार्केट के उसको, कि तुम्हारा ठिकाना मस्जिद है ईशा की नमाज के बाद, और कोई ठिकाना नहीं है तुम्हारा। जब तक तरावी ख़त्म ना हो जाए मस्जिद से तुम निकल नहीं सकते, मना है बिल्कुल। ऐसा सिस्टम होना चाहिए, बनना चाहिए, और हमें इसमें आ गया जाना चाहिए। हालत क्या है, जुमा का दिन आता है, मस्जिदें भर जाती हैं, नमाजी दिखाई देते हैं, बाकी नमाजी नहीं है, भाग गए सब, ख़त्म। तो अब मुसलमानों की हालत ऐसी हो गई है। तो अर्ज़ ये कर रहा था, सहाबा ने कुरान को समझा था मुताबिक ज़िंदगी गुजारी थी कुरान के मुताबिक, आज भी उनका नाम दुनिया के अंदर बाकी है। इसलिए मेरे भाइयों, कुरान को समझिए, कुरान बड़ी अहम किताब है, बड़ी मुकद्दस किताब है। ये आपको सब कुछ बताएगी, सिखाएगी, ज़िंदगी का सलीका जीना सिखाएगी, सब कुछ बताएगी आपको आपके बारे में। दूसरी चीज़ है,
इसका असल मकसद तकवा। गुज़िश्ता जुमे के अंदर तकवा के तालुक से बातें नहीं हो पाई थी। तकवा बड़ी अहम चीज़ है, और बस ये समझ लीजिए मैं अक्सर ये कहता हूँ कि हर बुराई को छोड़ देने का नाम तकवा है। आप किसी जंगल से गुजर रहे हैं, रास्ता कांटेदार है, आपने अपने दामन को समेटा, उस कांटे से बचाया, आपके दामन में एक भी कांटा नहीं चुभा, आप अपने दामन को बचा के कांटों से निकल गए, आप कामयाब हो गए। फजाने का तकवा यही तकवा है। इसी तरीके से दुनिया की ज़िंदगी के अंदर आपको अपने आप को गुनाहों से बचाना है, बुराइयों से बचाना है, यही असल तकवा है। अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया, ऐ ईमान वालो, अल्लाह ताला से डरो ऐसे जैसे उससे डरना चाहिए, और तुम्हारी मौत जब आए तुम मुसलमान हो उस वक्त। तो अल्लाह से ऐसे डरो जैसा उससे डरने का हक है। उसका हक क्या है? आप 24 घंटे दुनिया में कहीं पर भी रहो, आप मस्जिद के अंदर हो, मस्जिद से बाहर हो, दोस्त के साथ में हो, दुकान पर हो, शॉप पर हो, आप जो है अपने बिजनेस के अंदर हो, कारोबार के अंदर हो, कारखाने के अंदर हो, फैक्ट्री में हो, कहीं भी मौजूद हो, इत्तकल्लाह हैसु मा कुंता, जहाँ भी रहे अल्लाह ताला से डरते रहे, यही तकवा है। इसी तकवे को पैदा करने की ज़रूरत है सीनों के अंदर, दिलों के अंदर। एक जगह अल्लाह ने फरमाया कुरान मजीद के अंदर, अल्लाह से डरो उतना जितना कि हो सके, और बातों को सुनते रहो, और बातों को सुनने के बाद मानते रहो, और अल्लाह के रास्ते में खर्च भी करते रहो, ये तुम्हारे हक में बहुत बेहतर है। खर्च की बात जब आती है तो मुझे बड़ा अफसोस होने लगा है। अब मुसलमान खर्च नहीं करता। खर्च का मतलब अल्लाह के रास्ते में देना, अल्लाह के रास्ते में खर्च करना। वैसे तो आप फिजूल तो बहुत करवा लो, आप गिन नहीं सकते, शुमार नहीं कर सकते, आप मिटते मिटते थक जाओगे फिजूल खर्ची को मुसलमानों के, लेकिन पूर्ति नहीं हो पाएगी। और जब मसला आता है अल्लाह के रास्ते में देने का, खर्च करने का, तो मुसलमान वहाँ आपको दिखाई नहीं देगा। ज़कातें नहीं दी जा रही, सदका खैरात तो तब दिया जाएगा। और मैं तो अक्सर कहता हूँ बहाने बनाता है मुसलमान ज़कात के नाम पर। पिनोट पड़ा हुआ है, मुंग साहब ये पिनोट है, इसके आज ज़कात देने। हाँ भाई, ज़कात बेचने के लिए ख़रीदा? नहीं नहीं, मसला तो बनाने का है इसको। अब अच्छा बनाने का तो भाई ज़कात नहीं है, ईद ख़त्म हो गई, बेच दिया। क्या हुआ? बेच दिया। हाँ वो बेच दिया, मसला यार अचानक प्लान बदल गया, चेंज हो गया प्लान, ऐसे बदमाशियाँ हो गई हैं। अल्लाह ने क्या कहा? प्यारे नबी ने फरमाया, तू बासुन्नास योम क़ियामत आना नियातीम, जब आप क़ियामत के दिन अपनी कब्रों से उठोगे, ज़िंदा होगे दोबारा से, तो अपनी नियत के मुताबिक ज़िंदा किए जाओगे। जैसी नियत दुनिया में थी वैसी नियत वहाँ पर तुम्हारी होगी। बदमाशी की नियत थी, हेरा फेरी की, तो वहाँ भी रहेगी वही नियत, मारे जाओगे, फंस जाओगे। ज़कात ये हक है इस्लाम का, देना पड़ेगा। इसलिए अल्लाह ने कहा व अनफिकू, अल्लाह के रास्ते में देते रहो, खर्च करते रहो, खैरन में अनफुसिकुम, ये तुम्हारे हक में बेहतर है। और इसकी मिसालें देखनी है तो सहाबा की ज़िंदगी को पढ़ जाओ। दुनिया के अंदर ऐसा कोई दिखाई नहीं देगा आपको। अबू बकर कहने के आए हो, या रसूलल्लाह जितना था घर में सब मैं के आ गया हूँ, उमर तुम आधा में के आए हो, आधा छोड़ के आ गया हूँ। ये नबी के सहाबा थे। जंग के मौके पे क्या करना है कि नबी ने, कौन है जो अल्लाह के रास्ते में देने को तैयार है? या रसूलल्लाह उस्मान 100 ऊँट देने को तैयार है, 7 मरतबा 100 घोड़े भी दिए, पैसा भी दिया, दौलत भी दी। तभी नबी अकरम ने कहा था माज़ागा उस्मान, माज़ागा उस्मान, माज़ागा, माज़ागा उस्मान। अल्लाह की कसम, उस्मान आज के बाद नेकी भी ना करे तो कोई परवाह नहीं, कोई नुकसान की बात नहीं। ऐसे थोड़ी नबी ने कहा था। सईद इब्ने आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने मकान में परेशान घूम रहे हैं। बीवी ने पूछा, मेरे आका मेरे सरताज क्या बातें, परेशान क्यों हैं? कहा, बीवी क्या बताऊं, दुनिया घर में आ गई है। कहा, क्या मतलब? कहा, ये 5,000 दिनार हैं, ये कहीं से आ गए हैं, इसी वजह से बेचैन हूँ, परेशान हूँ, इनका क्या करूं? कहा कि मेरे आका परेशान क्यों होते हैं, इन्हें अल्लाह के रास्ते में दे दीजिए। बीवी भी ऐसी नेक, अन्ना उनसे राज़ी कैसे ना होता, अन्ना उन्हें जन्नती दुनिया में कैसे ना बनाता। ऐसी मिसालें दे गए वो, किन के लिए? हम और आप जैसे मुसलमानों के लिए। सुन के भी अमन की कोशिश नहीं करते। ज़कात इस्लाम का हक है, फ़र्ज़ है। 7,500 में सोना है, ज़कात दीजिए। चाहे वो कंगन की सूरत में हो, जेवर की सूरत में हो, चाहे वो आपके बिस्किट की सूरत में हो, किसी भी कंडीशन में हो, ज़कात देनी पड़ेगी। अगर 7,500 से ज़्यादा सोना है, 52,500 चांदी है, ज़कात देना पड़ेगा आपको। 52,500 चांदी के मुताबिक बराबर रकम मौजूद है आपके पास, ज़कात देनी पड़ेगी आपको। इस्लाम का उसूल है, इस्लाम का हक है। नहीं दोगे तो तैयार रहिए,
उस जहन्नम के अजाब को भुगतने के लिए तैयार रहिए। योम युहम अलैहा फी नार जहन्नम फतुकवा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबहुम व ज़ुहूरहुम हाज़ा मा कनतुम मिन अनफुसिकुम फज़ूकु मा कुंतुम तकनिज़ून। तुम्हारी पीठों को, तुम्हारे पहलुओं को दागा जाएगा उस ज़कात के पैसे से, और ना कहेगा यही तुम्हारा वो ख़जाना है जो दुनिया में तुम जमा करके लेके आए थे, तो सज़ा तो भुगतनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि अंगा तंगा चाहे तो माफ़ कर दे, माफ़ तो वो बहुत कुछ कर सकता है लेकिन ज़कात को माफ़ नहीं करेगा वो। उसने पहले कह दिया ज़कात दोगे तो ये सवाब, नहीं दोगे तो ये अजाब। अजाब अल्लाह ने ठोक दिया, नहीं तो बड़ा गफूर है वो, चाहे जिसको माफ़ कर दे उसकी मर्ज़ी, उसे कौन रोक सकता है। बेघर बात तकवे की हो गई थी। प्यारे नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ने फरमाया कुरान मजीद के अंदर, जो अल्लाह को यकीन रखता है अल्लाह पे, क़यामत के दिन को मानता है, वमन यत्तक़िल्लाह, और साथ में अल्लाह से डरता भी है, तकवा भी इख्तियार करता है, अल्लाह ताला उसके लिए निकलने के रास्ते बना लेता है और उसे रोज़ी ऐसी जगह से देता है कि वो सोच भी नहीं सकता। यानी आपके शिकवे ख़त्म, आपकी शिकायतें ख़त्म। जो आज गवर्नमेंट ने, हुकूमत ने मसले उठाए हुए हैं, जो भी मसले उठाए हुए हैं कागजात के तौर पे, वो भी ख़त्म। बात समझ आई नहीं आई? समझाता हूँ। वो मैं तकना जो अल्लाह का हो गया, जो अल्लाह से डर गया, जिसके दिन में तकवा पैदा हो गया रमज़ान के महीने के अंदर रोज़े रख के, अल्लाह ताला परेशानियों से उसके निकलने के रास्ते बना देता है या बना देगा। आप हुकूमत को देख के परेशान घबराए हुए कि पता नहीं 1950 1945 1955 के कागज़ कहाँ होंगे, नहीं होंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा। अगर अल्लाह तुम्हें जवाब दे रहा है, मैंने कहा था शुरू में कुरान से पूछोगे जवाब देगा, बताएगा आपको, आपके मसलों के हल बताएगा। लेकिन हमारे यहाँ क्या मियाँ, कुरान तो मत पढ़ना तर्जुमे से। क्यों भाई? गुमराह हो जाओगे, बहक जाओगे। झूठे हैं वो लोग, कज़्ज़ाब हैं वो लोग, झूठे हैं जो ऐसी बात कहते हैं। अल्लाह ने कहा जो अल्लाह का हो गया, अल्लाह से डर गया, अल्लाह ताला परेशानियों से निकलने के रास्ते बना देगा उनके लिए। आप मुसीबत में हैं, आप परेशानी में हैं, आप अल्लाह का तकबा यहाँ पैदा करके तो देखिए, फिर देखिए नतीजे सामने कैसे आते हैं। इसकी मिसाल मैं आपको दे दूँ सिर्फ इशारतन। अल्लाह के रसूल की जितनी जंगें हैं सब पढ़ लीजिए आप, आपको तकवे का असल मकसद दी जाएगा, असल चीज़ दी जाएगी तकवे की आपको। सहाबा कैसे आए, कैसे बाहर निकल गए मुसीबतों से, परेशानियों से, जितनी जंगें सबको देख लीजिए, क्योंकि उनके दिनों के अंदर तकवा मौजूद था। अल्लाह ने उनके लिए तमाम रास्ते आसान कर दिए। जब गालिबन ईरानी हज़रत साद इब्न अबी वक़्क़ास रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की बात है, दुश्मन सामने खड़ा हुआ था, अल्लाह वाले तो थे ही ये लोग सहाबा इकराम की जमात, तो हज़रत साद ने कहा था मेरे साथियों सोच क्या गए हो, समुंदर है तो क्या हुआ, घोड़े समुंदर में डाल दो। समंदर में घोड़े कुदा दिए सहाबा इकराम ने, ताबेईन ने, हज़रत साद इब्न अबी वक़्क़ास के लोगों ने। तो जानते हो क्या कहा था दुश्मन ने देख के, देव आमदन, देव आ गए भागो, भूत आ गए, प्रेत आ गए भागो, उनके पाँव फड़ गए थे जंग के अंदर। ये सहाबा की जमात थी जिन्होंने अपने दिन में अपने सीने में अल्लाह के डर को पैदा किया था, रास्ते अल्लाह ने खुद बना दिए उनके लिए। आज उसी तकवे को पैदा करने की ज़रूरत है, उसी डर को अपनाने की ज़रूरत है। पैदा कीजिए कारोबार का मसला। अगर देखा जाए पिछले कई सालों के अंदर मुसलमान के, दुनिया के लोग, हिंदुस्तान के लोग कारोबार से बहुत टूटे हैं और अब भी मज़ीद टूटते जा रहे हैं, पिसते जा रहे हैं। अल्लाह ने उसका भी जवाब दे दिया आपको कुरान के अंदर, इसलिए कुरान को पढ़ते रहो, जवाब मिलते रहेंगे। वयरज़ुकु मिन हैसु ला यहतसिब, जब रमज़ान के महीने के रोज़े रखोगे, दिक्कत तो ये रोज़े रखने को तैयार ही नहीं मुसलमान, सबसे बड़ी दिक्कत यही है रमज़ान के महीने के अंदर। नौजवान बच्चे बच्चियाँ रमज़ान के रोज़े रखने को तैयार ही नहीं है। आप सर्वे कीजिए आपको दिख जाएगा। तकवा, तकवा आ गया, अल्लाह ने कहा कि रोज़ ही दूंगा ऐसी जगह से कि तुम सोच भी नहीं सकते, गुमान भी नहीं कर सकते। ऑफिस में बैठे हुए खाली, काम नहीं है, कारोबार नहीं है, लेकिन दिन के अंदर अल्लाह का डर है। अचानक फ़ोन आ गया कि भाई साहब ये सामान चाहिए। हाँ जी भाई साहब, बिल्कुल मिलेगा आपको। पता भी नहीं था आपको, बैठे हुए थे, मायूस थे, उदास थे, ईद आने वाली है कैसे होगा, बच्चों के कपड़े भी बनाने हैं, ये सामान भी आना है, वो भी आना है, बहुत सारी चीज़ें, लेन देन भी है। ज़रा सी देर में अल्लाह ने कस्टमर भेज दिया और आपके दिन आगे हो गए, नहीं आगे हो गए तकवे की बुनियाद पर। तकवा जितना पैदा करोगे उतने तुम फ़ायदे में रहोगे। अल्लाह ने फरमाया ए लोगो, हमने तुमको एक ही इंसान से, एक ही जान से पैदा किया है और तुम्हें कबीले बिरादरियाँ बनाया है ताकि तुम एक दूसरे को पहचान सको, लेकिन याद रखो ये सिर्फ पहचान के लिए है, बस तुम्हारे अंदर सबसे बेहतर वो है जो तकवे के एतबार से सबसे अच्छा है।
عرض کیا تھا میں نے شروع میں کہ انشاءاللہ آخر میں اعتکاف کے تعلق سے اور شب قدر کے تعلق سے چند باتیں رکھوں گا. آخر حدیث تقوی کے تعلق سے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لوگوں یاد رکھو اللہ تعالیٰ نہ تمہاری صورتوں کو دیکھے گا کتنے حسین کتنے خوبصورت ہو کتنی اچھی تمہاری باڈی ہے, نہ تمہارے مانوں کو نہ تمہاری پراپرٹی کو دیکھے گا, لیکن وہ تمہارے دنوں کو دیکھے گا اور تمہارے عمل کو دیکھے گا. تقویٰ کتنا تھا, نیت کتنی اچھی تھی, نیت کتنی صاف ستھری تھی, اللہ اس کو دیکھے گا. آپ چلتے ہیں اعتکاف اور شب قدر کی طرف. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان راتوں کے اندر جاگا کرتے تھے, اپنے بیوی بچوں کو بھی جگاتے تھے, اور آپ اتنی محنت کرتے ان دس دنوں کے اندر جتنی محنت کسی دوسرے دن میں نہیں کیا کرتے تھے. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی نئی تم قدر خیب ملب سے شہر. ان دس راتوں کے اندر ایک ایسی رات ہے جسے شب قدر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے, اور یہ رات ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. میں نے پیچھے اشارہ دیا تھا آپ کو, اور میں نے یہ کہا تھا آپ سے کہ جب شب قدر کی راتیں آئیں گی تو میں آپ سے پوچھوں گا, سوال کروں گا, میں آپ کو یاد دلاؤں گا کہ مسلمان شب رات کے موقع پہ جس کا کوئی ثبوت نہیں ہے, کوئی تعلق نہیں اس نام سے, شب برات جسے کہا جاتا ہے, جتنے مسلمان جاگے اس رات کے اندر میرا ان سے سوال ہے, آپ بھی ان سے پوچھے گا, آپ کے رشتہ دار ہوں گے کسی نہ کسی کے. اب شب قدر آنے والی ہے, کتنے مسلمان ان راتوں میں جاگیں گے جبکہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان راتوں میں خود بھی جاگتے تھے, اپنے بیوی بچوں کو بھی جگایا کرتے تھے, صحابہ کو بھی جگاتے تھے. لیکن اللہ کے نبی نے شعبان کی پندرہویں رات میں نہ تو آپ جاگے, نہ اپنے صحابہ کو جگایا, نہ اپنے بیوی کو جگایا. اگر بائی چانس نبی خود جاگے بھی, لیکن نبی نے کسی کو جاگنے کا حکم نہیں دیا, نہ کسی کو جگایا. تو میں بتا رہا ہوں مسلمانوں کی حالت آج یہ ہے. اللہ نے کیا کہا شعبان کی پندرہویں رات کے بارے میں؟ اللہ نے کچھ نہیں کہا. لوگوں کے اندر مشروطہ باتیں ہو گئی تھیں کہ آج کے دن چٹھیاں نکلتی ہیں. یہ کیا ہے صاحب؟ پرچیاں نکلتی ہیں, پرچیاں اللہ تعالیٰ پرچیاں دیتا ہے فرشتوں کو, وہ بانٹی جاتی ہیں. سال بھر کے عمل, یہ بھی جھوٹ ہے. اِنَّا أَنزَلْنَا فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ, ہم نے اس قرآن کو برکت والی رات میں نازل کیا. اِنَّا كُنَّا مُنذَرِينَ, ہم ہی ڈرانے والے ہیں. فِيهَا يُفْرَقُ كُلُّ أَمْرٍ حَكِيمٍ, انہی راتوں کے اندر شب قدر کے اندر ہر مضبوط کام کا فیصلہ ہوتا ہے. شب قدر کب ہوتی ہے؟ رمضان کے مہینے میں. کہاں پہ ہوتی ہے؟ رمضان کے آخری دس دنوں کے اندر پانچ طاق راتیں ہوتی ہیں, وہ شب قدر ہوا کرتی ہے. ان راتوں میں فیصلے ہوتے ہیں, اور لوگوں نے اپنی راتیں کون سی بنا لی؟ شعبان کی پندرہویں رات, کہ وہاں فیصلے ہو چکے. ہو سکتا ہے تمہارے فیصلے ہوتے ہوں, لیکن اللہ کے ماننے والوں کے فیصلے شب قدر میں ہوا کرتے ہیں. یہ خوش نصیبی ہے مسلمانوں کی. اس لیے اپنے ذہن سے یہ بات نکال دیجئے کہ شعبان کی پندرہویں رات میں فیصلے ہوتے ہیں, یہ سب جھوٹی باتیں ہیں. ایسا کچھ نہیں ہے قرآن کے اندر حدیث کے اندر. رسول اکرم بتا گئے, امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں شب قدر کو پالوں کہ ہاں آج کی رات شب قدر ہے تو میں کون سی دعا پڑھوں؟ تو پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا عائشہ یہ دعا پڑھنا, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. سنن ترمذی کی بڑی پیاری دعا ہے. اللہم انک عفو, اے اللہ تو سراپا معافی ہے, بہت معاف کرنے والا ہے. تحب العفو, معافی کو پسند کرتا ہے. فاعف عنی, تو تم مجھے بھی معاف کر دے. یہ دعا اللہ کے نبی نے سکھائی, اور یہ بھی فرما دیا لوگوں شب قدر کو رمضان کے آخری عشرے کی پانچ طاق راتوں میں تلاش کرو. ہم سب کو جاگنا ہے پانچ راتوں کے اندر, سونا نہیں ہے کبھی, جا کے سو جائیں بستروں پہ, جاگنا ہے, اللہ کو راضی کرنا ہے. ایک رات کا ثواب 83 سال 4 مہینوں کی عبادت کے برابر ہے. آپ ہم جیتا کتنے 60 سال 70 سال کی زندگی ہے, ثواب کتنا مل رہا ہے؟ 83 سال 4 مہینے کی عبادت کا, محض ایک رات کے اندر. بس یہ اسلام کی بڑی پیاری خوبی ہے. یہ دوسری چیز اعتکاف. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اعتکاف بہت زیادہ پسندیدہ تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری مہینے عشرے کے اندر اعتکاف کے اندر بیٹھا کرتے تھے. جب آپ کا انتقال ہو گیا تو آپ کی وفات کے بعد آپ کی بیویاں مسجد کے اندر اعتکاف میں بیٹھیں. دھیان رکھنا مسجد کے الفاظ کہے میں نے,
क्यों? अल्लाह ने कुरान में कहा सूरह बकरा के अंदर वह अंत माकेफुना फिर मसाजिद, एतकाफ़ तुम मस्जिद में ही करोगे। आज लोग मसले पूछते हैं, अजी इमाम साहब से पूछ के आना, एतकाफ़ में बैठ जाओ घर में 3 दिन का 5 दिन का बैठ जाओ, सवाब है। घर में कोई एतकाफ़ नहीं है, किसी को एतकाफ़ है नमाज के बाद बात कर सकते हैं बैठ के, घर में कोई एतकाफ़ नहीं है। एतकाफ़ मस्जिद के अंदर सुन्नत है, अगर एतकाफ़ घर में सुन्नत होता अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद बीबिया आपके इंतकाल के बाद मस्जिद में ना बैठती एतकाफ़ के अंदर, अपने हुजरे के अंदर बैठती, मस्जिद में बैठी साहबियत अल्लाह के रसूल की बीवियाँ एतकाफ़ के अंदर। सुन्नत एतकाफ़ मस्जिद के अंदर याद रखिए, बाकी करने को तो बहुत कुछ हो रहा है। मुसलमान शराब भी पी रहा है, मुसलमान नमाजें भी छोड़ रहा है, मुसलमान बीड़ी सिगरेट भी पी रहा है, मुसलमान गुनाह के काम भी कर रहा है, शादी ब्याह के अंदर फिजूल खर्चे भी हो रहा है, होने को तो बहुत कुछ हो रहा है, मुसलमान जिना भी कर रहा है, होने को तो बहुत कुछ हो रहा है, होता रहेगा। लेकिन इस्लाम का जो मसला है एतकाफ़ मस्जिद के अंदर ही होना चाहिए, और मस्जिद में ही एतकाफ़ है, घरों पर एतकाफ़ नहीं होता। एक और रिवायत देखिए, अम्माशा फरमाती हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एतकाफ़ का इरादा करते तो आप फजर की नमाज़ पढ़ते फिर अपने एतकाफ़ की जगह में दाखिल हो जाते। क्या मतलब? मतलब ये कि इतवार के दिन 20वां रोज़ा है, 20वां रोज़ा इफ्तार करने के बाद जब आप इशा के अंदर नमाज़ पढ़ने आएंगे तो जिन लोगों को एतकाफ़ के अंदर बैठना है इशा में मस्जिद में आ जाएँ, वो अपना सामान लेके तरावी का अहतमाम करें। रमज़ान का 20वां रोज़ा ख़त्म हो चुका, 21वीं रात शुरू हो चुकी है, अब उन्हें जागना है मस्जिद के अंदर, अल्लाह की इबादत करनी है। रात भर जागने के बाद फजर की नमाज़ पढ़नी इमाम के पीछे, इमाम के पीछे नमाज़ पढ़ने के बाद अपने अपने एतकाफ़ की जगह में दाखिल हो जाना है। ये अल्लाह के रसूल का तरीक़ा था। बहुत से लोग मग़रिब के बाद एतकाफ़ में घुस जाते हैं जानकारी न होने की बुनियाद पर, ये दुरुस्त नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज़ के बाद ही एतकाफ़ की जगह में दाखिल होते थे। सुनन तिर्मिज़ी पढ़े किताब उस्सुम हदीस नंबर 791 आप पढ़ सकते हैं जाके। इसी तरह हदीस के अंदर आता है अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आखिरी अशरा दाखिल हो जाता, 10 दिन जो आखिरी हैं जब वो शुरू हो जाते तो आप अपनी कमर कस लेते थे, सारी सारी रात जागते थे, अपने घर वालों को जगाते, खुद भी जागा करते थे। तो ये एतकाफ़ और शबे कदर दो बड़ी अहम चीज़ें हैं। मैं आपको ये पैगाम देना चाहूँगा, अगर आपके पास वक्त है या आप ज़्यादा बिजी नहीं है या घर में कई अफराद मौजूद हैं आपके यहाँ पर, तो आप अपना थोड़ा वक्त निकाल के 10 दिन एतकाफ़ में ज़रूर बैठें। आप नहीं जानते आप कितना बड़ा सवाब कमाने वाले हैं, आप तमाम चीज़ों से कट के एक अल्लाह के होने वाले हैं। और जब बंदा अल्लाह का हो जाता है तो प्यारे नबी ने फरमाया अल्लाह भी बंदे का हो जाता है, और जिस बंदे का अल्लाह हो जाए उस बंदे का कोई बांग बाका कर सकता है? हर चीज़ नहीं। इसलिए मेरे भाइयों, ये रमज़ान का महीना चल रहा है, इसकी कदर कीजिए, इसके मकाम को समझिए, रोज़ों की पाबंदी कीजिए, तरावी का अहतमाम कीजिए। ये अच्छी बात नहीं है, मुसलमान हो तुम और तुमने तरावी पढ़ना छोड़ दी पहले ही से, ये अच्छी चीज़ नहीं है। प्यारे नबी ने फरमाया जिसने रमज़ान के रोज़े रखे उसके गुनाह माफ़, इसी तरह जिसने तरावी का अहतमाम किया उसके भी गुनाह माफ़। आदमी रोज़े रखे तरावी ना पढ़े ये अच्छी बात है? हरगिज़ नहीं। इसलिए रमज़ान के रोज़े आपने रखे हैं, तरावी का भी अहतमाम कीजिए। सवाब गुनाह तभी माफ़ होंगे जब आप तरावी का मुकम्मल अहतमाम करेंगे, ये नहीं कि कुछ दिन पढ़ी आपने छोड़ दी। इस्लाम को समझिए। 2 दिनों के बाद एतकाफ़ शुरू होने वाला है, शबे कदर शुरू होने वाली है, अपने कामों को निपटा लीजिए और जितना हो सके अल्लाह की इबादत कीजिए। इन रातों के अंदर दुआओं का अहतमाम कीजिए, अपने हक में, मुसलमानों के हक में, तमाम लोगों के हक के अंदर दुआएं कीजिए। इन रातों के अंदर अल्लाह ताला दुआएं भी कबूल फरमाता है, इबादतें कबूल फरमाता है।